हेलो फ्रेंड्स, चलो आज बनाते हैं हम लेस चिप्स की चाट जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और ये बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ बन जाती है। तो अपने को लेना है लेस, कोई सी भी लेस चिप्स ले सकते हो या अदर कोई सी भी चिप्स ले सकते हो फ्लेवर की। फिर मैंने उसके ऊपर डाल दिया थोड़े से प्याज डालने के बाद थोड़ी सी कैप्सिकम, देन टमाटर, ये सब डाल देना, एकदम अच्छे से इनको मिक्स कर लेना। उसके बाद डाल देने थोड़े से स्पाइसेस, लाइक मैंने डाले थोड़ी सी लाल मिर्च, नमक और चाट मसाला। जितना अपने अकॉर्डिंग डाल लेना है, जितना स्पाइसी करना उस अकॉर्डिंग। मेरे को थोड़ा स्पाइसी पसंद है तो मैंने ज़्यादा स्पाइस डाला और फिर मैंने डाल दिया इसके अंदर थोड़ा सा चाट पाउडर। इसको डालने के बाद थोड़ा सा हरा धनिया डाल देना ताकि थोड़ा अच्छा टेस्ट आए इसका। और इसको एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना और इसको खा लो। सच्ची में इतना कम टाइम में एकदम चाट टाइप बन जाती है और बहुत ही टेस्टी होती है। और आप इसके अंदर थोड़ा सा ऊपर से नींबू भी डाल सकते हो, वो मैं डालना भूल गई। नींबू डालने के बाद भी इसका अच्छा सा टेस्ट आएगा। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग।